अस्सलामुअलैकुम माय डियर यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बात करूंगी कि 2025 का लास्ट मंथ चल रहा है और 2026 आने वाला है। 2026 आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक आपके मेरे हम सबके नसीब में करे 2026 में वो सब कुछ हो, वो खुशियां मिलें जो कि हमें 2025 में नहीं मिली। और 2025 में जो बहुत सारी गलत कारियां हुई हमारे साथ, हमारे नसीबों के साथ, हमारी सेहत के साथ, वो 2026 में ना हो। अल्लाह पाक से दुआ है आप नुस्खा चेक कर लें। और ये नुस्खा खास तौर पर उन खवातीन के लिए है जिनको बेबी होने वाला है, यानी कि हामला खवातीन के लिए है और प्रेग्नेंट वुमेन जिसे कहते हैं। अच्छा, ये उनके लिए ख़ास मतलब आजमाया हुआ नुस्खा है, आपके साथ शेयर कर रही है आपकी आपी, और आपने इसे स्किप नहीं करना। और आज हम टोल्डर डायपर भी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। आपने यहीं पे रहना है, कहीं नहीं जाना, आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अच्छा, हमने लिया है मिश्री। मिश्री आप जानते हैं चीनी होती है, यानी कि ढेले वाली चीनी जो होती है, यानी कि वो, अरे भाई चीनी नहीं होती, बस उसे मिश्री ही कहते हैं। मिश्री आपने ले लेनी है और आपने ले लेनी है साथ ही मलट्ठी। मलट्ठी को पीस लेना है। अच्छा, ये ना ग्राइंडर में इतनी बारीक नहीं होती। पहले जो पहला स्टेप है ना इसका, वो खूंटी में ही करना पड़ता है, ताकि ग्राइंडर की जो छुरियाँ है ना वो थोड़ा मतलब बच जाए। इससे काफ़ी हार्ड होती है, काफ़ी सख्त होती है। ये आप चेक कर लें, बारीक हो चुकी है। ये एक तरह से फक्की होती है लेकिन ये मीठी होती है भाई। दिसंबर है और सर्दी है। सर्दी दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। जाहिर है अभी तो सर्दी ने बढ़ना है, और कब बढ़ना है। और जो हामला खवातीन हैं उनके साथ एक मसला होता है ना, बेचारी वो कुछ ऐसा वैसा खा पी सकती हैं। और सर्दियों में ही तो लवाजमात खाने का मज़ा आता है, लेकिन साथ ही जो गला ख़राब और खांसी वगैरह हो जाता है ना, इससे थोड़ा मसला होता है। और साथ ही जब खांसी आती है ना तो यूरन भी पास हो जाता है, यानी कि यूरन निकल जाता है। इस तरह आपके कपड़े भी ख़राब हो सकते हैं। यानी कि नमाज वगैरह पढ़नी होती है, सबक और कुरान और ज़िक्र अज़कार, तो फिर ये काफ़ी परेशानी का बायस बनती है ये चीज़। तो आपने इस तरह करके इसको बना लेना। तो लेना किस तरह से, आपने सिर्फ एक चुटकी और ज़ुबान के ऊपर आपने रखना है एक चुटकी, और उसको ना चूसना है, यानी कि चूस के आपने लेके जाना है। और आपने इस तरह करके तो इसे छान छून के बना लेना है। आपके सामने मैंने बनाई है, सारा प्रोसीजर आपके सामने हुआ है। अच्छा, अगर कुछ चीज़ों की समझ नहीं आई तो आप वीडियो को बैक करके देख सकते हैं। अच्छा, मैंने ना ये फक्की तैयार की है और आप यकीन करें ये इतनी ज़बरदस्त फक्की है, आज तक जिन जिन लोगों को दी है, जिन खवातीन को दी है, छोटे बच्चों को दी है, आप यकीन करें शरबत लेने की या दवाई लेने की, डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है मेरा। इतना ज़बरदस्त नुस्खा है, आपने घर बना के रख लेना है। आपने इस तरह डबिया के अंदर डाल लेना है, एयर टाइट जार के अंदर डाल लेना। आपने सर्दियों सर्दियों में यूज़ कर लेना है, फिर बना लेना अगर ख़त्म हो जाए तो। ये कोई मुश्किल नहीं है, बहुत जल्दी ये बन जाता है। 50-60 रुपए में भी आपका ये नुस्खा तैयार हो सकता है। कोई इसमें एक्स्ट्रा चीज़ नहीं डली, कोई तीसरी चीज़ नहीं डली। अगर आप चाहें तो शहद डाल सकती हैं, लेकिन ज़्यादा बेस्ट है कि अगर आप इसी तरह लें। और आपने फक्का फुक्का नहीं मारना इसका, यानी कि इसी तरह नहीं लेना, चम्मच भर के नहीं लेना। जस्ट आप चम्मच का 1/4 हिस्सा जो है ना ज़ुबान पे रखना है अपने, और आपने इसको चूस के लेके जाना। और आपको पता है मलट्ठी जो होती है ना, ये हमारे सांस लेने के निज़ाम को भी बेहतर बनाती है और ये कुदरती चीज़ है। और आप जानते हैं कि जिन लोगों को सांस का मसला होता है या गुर्दों का मसला होता है, कुछ ऐसा फेफड़ों वगैरह का, तो उनके लिए भी ये बहुत बेस्ट होती है और ये इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। यानी कि आप दिन में 2-3 मर्तबा भी ज़ुबान पे रख के तो आप इसे ले सकती हैं और आपको कोई मसला नहीं, कोई ब्लड प्रेशर तेज़ होने का या लो होने का इसका कोई ऐसा अमल नहीं है। इस तरह की स्टिक्स की तरह आपको मिलती है। मैंने तो जानबूझ के इस तरह की ली थी, मैंने वीडियो में दिखाना था ना इसलिए। लेकिन ना आपने क्या करना है कि आपने इसको इससे छोटी-छोटी भी मिलती हैं लकड़ियाँ, वो ले लेनी है, यानी कि लकड़ियों की तरह ही होती है। मैं तो इसे लकड़ियाँ ही कहती हूँ। तो ये बहुत ज़बरदस्त नुस्खा आपकी आपी ने आपको बता दिया है। आपने इस तरह से कर लेना है, जार के अंदर डाल लेना है। आप किसी को भी दे सकती हैं, किसी हमसाये को, किसी बुज़ुर्ग को, किसी बच्चे को, किसी को भी ज़रूरत, ख़वातीन, मर्द हज़रात, जिस तरह जो भी खांसी कर रहे हैं, 1 से 2 दिन तक खांसी का आराम नहीं आ रहा, बार-बार खुशक खांसी आ रही है या फिर बलगमी खांसी आ रही है, तो आपने इसी तरह से बना लेनी है ये फ़क्की, और आपने इसी तरह यूज़ कर लेनी है। जिस तरह से मैंने आपको बताया है सेम इसी तरीके से करेंगे तो इंशाल्लाह से आपको ज़रूर फ़ायदा होगा, आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेंगे इसके बहुत सारे, और आपको खुशी भी मिलेगी। और इसी वीडियो के नीचे आकर आप मुझे बताएंगे भी कि बाजी हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है।
बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आप यहाँ तक आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, पहले से कर चुके हैं तो थैंक यू सो मच। वीडियो ज़रा से भी पसंद आई है तो लाइक कर दें और दूसरों दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। चैनल का छठा हिस्सा हमने अल्लाह की राह में देना है, मस्जिदों और मदरसों में उन बच्चों को देना है, उन लोगों को देना है, उन मौलवी हजरात को देना है जो कि परदेश में आकर तो पढ़ाते हैं मस्जिदों में। और अल्लाह से दुआ है कि ये चैनल जल्दी मोनेटाइज हो जाए और उम्मीद है कि आप सबका एक क्लिक हुआ हमारे साथ, आपकी सपोर्ट हुई तो इंशाल्लाह से चैनल ज़रूर मोनेटाइज होगा। और यहाँ पर चाय जो है ना, सॉरी कॉफ़ी जो है ना, हम लेके आके बैठ गए। यहाँ कोई नहीं है, घर बच्चे वगैरह बाहर खेल रहे हैं क्योंकि संडे की नाइट है, शाम है और लाइट अभी तक नहीं आई। देखें ज़रा हमें लाइट किस तरह से मिलती है और कितनी मेहनत होती है चैनल को, मतलब कि वीडियो डालना, चैनल पे काम करना, और ख़ास तौर पर एक हाउसवाइफ के लिए तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है वीडियो को शूट करना। मोबाइल को हर वक्त चार्ज रखना और हर वक्त चार्जिंग पे लगाते रहना। और अच्छा, यहाँ पर ना बड़ा मज़ाहिया सीन था। और मज़ाहिया सीन क्या था कि जी मैं संडे बाज़ार से लेके आई हूँ 2 ग्लव्स, छोटू के भी लेके आई हूँ, बड़ों के भी लेके आई हूँ। ये देखिए ये छोटे के हैं, उसने कहा था आगे से जो फिंगर्स को मतलब के कटी हुई होती हैं मम्मा, मैंने वो लेने हैं, वो मैंने ला दिए। तो बड़े के नहीं मिले थे ये, और दूसरे मिल गया तो वो ला दिए। अब क्या करते हैं कि वो उतार के चला जाता है तो ये जल्दी से ना एक पहन लेता है। अच्छा, इसने ना खींच-खींच के लूज़ कर दिया उसका ना, मतलब ग्लव्स। तो मैं इसे कह रही थी ना करो, तो इसी तरह इसने शौक पूरा करना है बेचारे ने। तो मैं कह रही थी कि इंशाल्लाह मैं आपको भी ला दूँगी। इंशाल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से अल्लाह ताला मदद करे तो मैं आपको भी ला दूँगी। जैसे ही मिलेंगे इतवार बाज़ार, आपको पता है बाज़ार को इतना भरा तो नहीं होता, कुछ चीज़ें मिल जाती हैं, कुछ नहीं मिलती। अच्छा, जो कैटो होती है ना, ये भी हमारे घर के फ़र्द की तरह होती है और दिल करता है इसकी भी वीडियो डालने को और इसको भी, मतलब इसकी हरकतों सकनात को भी कैप्चर करने को दिल करता है बच्चों के साथ-साथ। पहले तो मैं हर चीज़ डायरी में लिखा करती थी, लेकिन अब जो है ना मैं कैप्चर कर लेती हूँ। फिर भी बहुत सारी चीज़ें कैप्चर करने के बावजूद भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम यूट्यूब पे नहीं डाल सकते या फिर चैनल पे नहीं डाल सकते, क्योंकि यूट्यूब की कुछ पॉलिसीज़ होती हैं और इस वजह से जो है ना। अच्छा, यहाँ पे मुझे धुआं बड़ा अच्छा लग रहा था तो मैंने कहा चलें, वो धुआं ड्रामा लगा करता था ना, छोटे होते देखते थे, तो मैंने कहा चलें धुएं वाला सीन भी डाल ही देते हैं इधर। अच्छा ना, यहाँ पर ना आपने डायपर देखना है किस तरह लगने लगा, और डायपर पहनकर तो हमने सारा घूम घाम के भी आ जाना है। और जी डायपर हम खुद ही वेयर करेंगे। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं मोगली साहब का डायपर दिखाने का अंदाज। अच्छा, मैंने 3 डायपर दिए हैं तो तीनों में से ये देखिए ये वाला पसंद आया है। बाकी हमने यहाँ रख दिए हैं, इस बैग के अंदर काफ़ी डायपर हैं और 2 पास रख लिए हैं जी। इन दोनों को चेक किया जाएगा कि कौन सा डायपर जो है ना वो सही रहेगा। तो जी जो डायपर हमें पसंद है वो हमने ले लिया है, क्योंकि ये परफेक्ट डायपर आया है और ये काफ़ी अच्छा डायपर है। यानी कि 1 साल से लेकर आप तकरीबन 7-8 साल के बच्चे को भी लगा सकते हैं, जो कि पकड़ा हुआ है डायपर। ये आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए अभी कपड़ों के ऊपर रख के मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखिए आप नीचे से भी बिल्कुल सेट करके रखा हुआ है, और ये कपड़ों के ऊपर भी हम लगाएंगे तो ये ईजीली बंद हो जाएगा इस तरह करके। ये डायपर मुझे बहुत पसंद आया और इस डायपर को लगाने का भी, इसकी किसी चीज़ की कोई चेपी इसकी ख़राब नहीं निकली। यानी कि पूरा पैकेट था, थोड़े से रह गए अब, और आप देख सकते हैं कि हम खुद ही वेयर कर लेंगे डायपर। वो तो हमने टेलर दिखाया था आपको लेट के कि ये देखिए कपड़ों के ऊपर भी हमने सेट कर किया है तो ये पूरा आ सकता है, आप देख सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर फिर फुरा के भी हम आ गए हैं और आप देख सकते हैं कि ये डायपर जो है ना अभी भी हमने कायम दायम रखा हुआ, हिला जुला नहीं है कहीं से भी, और ये बिल्कुल सेट करके रखा हुआ है। अच्छा, जो डायपर मैंने अभी थोड़ी डायपर को भी बड़ा ही लगाया है मैंने, आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा वीडियोज़ हैं डायपर्स की, और लगाने का तरीका वगैरह भी मुख्तलिफ मॉम ने मुख्तलिफ तरीके से लगाए हैं डायपर, आपको दिखाए हैं। मुख्तलिफ कंपनीज़ के डायपर हैं और आप चेक कर लेंगे डायपर हमने पहन के तो बाहर से भी फिर फुर के आ गए हैं, और यहाँ पर आके तो जो है ना अब हम डायपर को रिमूव करेंगे। और जी हमने हल्का सा वेट भी कर दिया क्योंकि भी शाम होने के बाद वीडियो हमने पूरी करनी थी। अल्लाह हाफिज़।